हाय फ्रेंड्स मु किछ दिन तले नायका रू किछि पार्सल मगेइथिली आज आसी आसन देखिया कौन कौन थिला ता भितरे। फर्स्ट तो गोटे लंबा चौड़ा बिल आसीगला। देन थिला एटा इनसाइड रो कलर करेक्टर कंटास कंटूर आउ कंसीलर भी आस्तो गोटे पैलेट रे। नेक्स्ट बाहरला हमर एटा होची कॉम्पैक्ट पाउडर टा कलर एसेंस रो कॉम्पैक्ट पाउडर टा ताथरे गोटे छोट मिरर भी आसचिबो आर स्मेल भी बहुत बढ़िया। नेक्स्ट थिला फाउंडेशन से सेम कंपनी कलर एसेंस रो ये बहुत लॉन्ग लास्टिंग भी। नेक्स्ट थिला इनसाइड रो प्राइमर छोटटे। देन थिला इनसाइड रो मेकअप फिक्सर एतिकी ही थिला।